आज से 60 करोड़ साल पहले हमारी धरती में कुछ ऐसे खतरनाक जीव रहते थे जिनकी हम कल्पना भी नहीं कर सकते हैं। और जानकार हैरानी होगी कि वो सारे ही खतरनाक जीव अमेज़न जंगल में पाए जाते थे। उन सब खतरनाक जीवों में से एक ग्रीन एनाकोंडा पाया जाता था, जो बेहद ही खतरनाक जीव था। ये भी अमेज़न जंगल में ही पाया जाता था। लोगों का मानना है कि इस खतरनाक अमेज़न जंगल में एक सोने का शहर हुआ करता था जिसका नाम एल डोराडो था। ये अमेज़न जंगल बहुत ही खतरनाक और मिस्टीरियस से भरा हुआ है और इसके राज आज तक कोई नहीं जान सका।